Welcome to the Dashika and unique initiative to guide newly qualified chartered accountants for carrying on with their personal as well as professional lives. So this session is being concerned to indirect taxes, a subject which is core to our curriculum, and it is right, a lot of subject, lot of things to learn in our, but there is even more to learn when we qualify as a chartered. So as being a chartered accountant student, I know there are many doubts, many queries, but being a chartered accountant, definitely there is a happiness, there is feeling of enjoyment when we become a chartered accountant, but thereafter follows very numerous questions, whether what should we do ahead, whether in which field we should go, whether it would be advantage or disadvantage for me to go in a particular field, whether I should carry on with my practice, or whether I should go and apply in an MNC, right? How should I decide my plan for my future? So this particular series of mentoring is focused on answering this confusions, this queries, this questions, and Ahmedabad branch of ICI is always a step ahead to help the students and those students who are now chartered accountants. So now I would like to request all of you to rise for ICI motto. यशस्सुप्तेषु जाग्रति कामं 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 कामंशो पुरुषो निर्मिमाणः तदेव शुक्रं तदेव शुक्रदब्रह्मा तदब्रह्मा तदेवामृतमुच्यते I would like to request now for Anil Shah sir to convey his speech. On behalf of Ahmedabad branch of WRC of ICEI, it gives me an immense pleasure to welcome the speaker who is going to be the mentor to guide us. Also, Mr. Jayaprakash Motwani, Vice Chairman of Vikasa Ahmedabad, and other coordinators who actively played a very pivotal role in managing this mentoring series named Margdarshika. Friends, at the outset, I would like to congratulate you all on clearing your Chartered Accountancy examination. And now, you are from a CA student. Now, you are a CA member. And I'm very happy to see all of you CA students entering a profession as a CA member. And also, I'm very happy that we felicitated you soon after your examination in order to be a part in your celebration as becoming a chartered accountant. But friends, our journey, your journey with branch, does not just end by celebrating the success, but the helping hand of branch is always there to guide you whenever needed. And when I met you all during this felicitation function, you all were asking various questions. That is, sir, whether we should go for job or we go for practice. If we go for job, so whether we should go in CA firm or we go into an industry. So if we go in CA firm, whether we should go in a CA firm who is into domestic practice or we should go in Big Fours. So all this plenty of questions were there. If you were to venture into practice, whether to venture into indirect tax, into direct tax, which are the opportunities in the times to come. So all this plethora of questions were there. And at that point of time, if you remember, I told that we will have a mentoring series. And yes, friends, this is the time has came.
where you are virtually going to attend various mentoring sessions, and I am confident that it is going to help you to decide the right course for your CA profession to come in the future times. Friends, we have so learned mentor speakers with us that they will guide you from A to Z in a brief, so that you get an overview and then you can dive more into that. And apart from that, friends, I can say that ultimately the mentors are going to guide you that in whichever field you want to go, how you enter, how you make your entry in that particular field. Then for a time you enter, you try to survive in that field, and then later on strategies by which you can grow in that particular field. And also we are going to have sessions like, if I want to pursue for IIM after CA, what to be done? Are there any professional degrees, domestic and overseas, which I can do after becoming a CA so that it gives me an edge when I compare to my other chartered accountant friends? So this is the ultimate purpose of this Mark Darshika mentoring series. And I hope that it turns out to be a fruitful asset you invest in watching this video. I hope that this video, the mentoring given by respected learned members and faculties, turn out to be a ray of hope and clarity in the doubts, in the darkness of doubts to come. I wish you best of luck. And again, I congratulate on clearing your chartered accountancy examination, and God bless you all, and may success be a journey and not just a destination. God bless you. Carry on with ahead. I would like to introduce the speaker of the session for today, CA Meet sir. CA Meet Jarawala is a commerce graduate and fellow member of ICI. He has started his practicing career in 2012 and constituted partnership with firm named Jarawala & Shah, and has chosen indirect tax regime as his prime practicing area. He has written articles on several service tax and GST matters, which were published in various law journals. From time to time, he is also author to a book named GST Simplified, which covers the entire GST in a very simplified tabular form. Various professionals, including departmental officers, are using this book widely as a ready reckoner for GST matters. At his young age, CA Meet Jarawala sir has handled numerous departmental audits for service tax, excise law, and now under the GST law. Since the GST law has been rolled out in July 2017, he has delivered numerous lectures and seminars on GST for clients, Business Industry Association, and also at ICI Ahmedabad, Rajkot, and various study circles. Yes, sir. So it was nice introducing you. Over to you, sir. Okay. Yes, sir. Thank you very much, Jayaprakash Motwani. And friend Vishal sir and entire Vikasa and Ahmedabad branch for giving me an invitation to give my brief idea on job versus practice, as well as how there is an opportunity in direct taxation, as I am dealing in GST practice since last 8 years. So before going on the topic that whether one should go in the practice of GST or not, I should start with a job or practice, job versus practice. And another 2-3 parameters are there. So before going to the whether one should go in the practice of GST or not, I would like to convey a few points and discuss a few points in the next slide. First point is, first we have to decide whether a chartered accountant want to go for a practice or job. Then the following 6 parameters are very important. One can think for practice if he or she can meet following criteria. The first criteria, good communication skill. Good communication skill is why important. अगर आप जॉब में हो तो कम्युनिकेशन स्किल अगर एकदम से नहीं होगी गुड तो भी चलेगा, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस में हो तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल है ना, वो बहुत जरूरी है. क्लाइंट के साथ अगर मीटिंग है, क्योंकि क्लाइंट्स भी क्या होता है कि 2 CA से भी व्यू लेता है, 3 CA से मीटिंग करता है, लेकिन आपके कम्युनिकेशन स्किल अच्छी है, जो आपके दिमाग में चल रहा है या जो लॉ है वो आप कन्वे कर पाओगे क्लाइंट्स को, तो उनके दिमाग में वो सेट हो जाएगा और देन क्लाइंट कैन हैव अ ट्रस्ट ऑन यू. सो कम्युनिकेशन स्किल प्री कंडीशन है अगर आपको प्रैक्टिस में जाना है तो. सेकेंड, पेशेंस. वेटिंग पीरियड इज देयर टू सेटल डाउन इन प्रैक्टिस. समवेयर इन 2012 वी स्टार्टेड अवर प्रैक्टिस, चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म, एंड टिल 2015-16 आई नो दैट वी वर स्ट्रगलिंग, एंड आफ्टर 2015-16 हमको अच्छे अच्छे 2-3 कॉन्ट्रैक्ट अच्छे मिले,
क्लाइंट्स अच्छे मिले, फिर रेफरेंस बढ़ते गए और आफ्टर 3 or 4 years हमको ऐसा लगा कि नहीं, अब फर्म ग्रो कर रही है एंड आफ्टर इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी एक हमारा वर्टिकल ग्रोथ हुआ हमारे फर्म का। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि पेशेंस जो है ना वो बहुत जरूरी है। आपका आप सीईओ है हो लेकिन क्लाइंट्स आपका वेट करके नहीं बैठे आज कि पर्टिकुलर पर्सन सीईओ हो गए अब मैं मेरी फाइल उनको दूंगा। तो अगर आपके नेचर के अंदर पेशेंस की स्किल है, अगर आप फ्रस्ट्रेट जल्दी से नहीं होते हो तो प्रैक्टिस इज अ गुड ऑप्शन फॉर यू। द थर्ड वन इज नो अर्जेंसी टू ब्रिंग मनी एट होम। अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट ऐसा सोच रहा है कि हमारी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी नहीं है और मेरे घर पे ऐसा है कि मुझे हर मंथ एक फिक्स अमाउंट देनी है तो भी प्रैक्टिस सजेस्टेड नहीं है। हाँ, एक रीजनेबल अमाउंट आप ले जा सकते हो फ्रॉम द फर्स्ट डे, लेकिन अगर ऐसा है कि नहीं हमको यह कमिटमेंट करना ही है और फैमिली भी वेट करके ही बैठी है तो प्रैक्टिस में थोड़ा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा। द फोर्थ पॉइंट इज रिस्क टेकिंग एबिलिटी। मैं एक एग्जाम्पल आपको शेयर करना चाहूंगा कि मेरे काफी फ्रेंड्स ऐसे हैं कि जिन्होंने प्रैक्टिस स्टार्ट हमारे साथ की थी। कहीं लोग ऐसा है कि आज कहीं और लेवल पे अच्छी प्रैक्टिस कर रहे हैं, कहीं ने वही लेवल पे मतलब ग्रो नहीं किया है, और कहीं ऐसे भी है जिन्होंने 2 साल 3 साल तक प्रैक्टिस स्टार्ट की फिर ऐसा लगा कि नहीं इतना ग्रोथ नहीं आ रहा है तो फिर से कोई कॉर्पोरेट में या सीए की फर्म में जॉब स्टार्ट कर ली। तो आपके पास अगर रिस्क टेकिंग एबिलिटी है तो आप इसमें जा सकते हो और आपको ये कनेक्टेड है जो मेरा सेकेंड पॉइंट था ऊपर, पेशेंस है और रिस्क टेकिंग एबिलिटी, वो दोनों कनेक्टेड है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर है। स्ट्रॉन्ग विल पावर, सेल्फ कॉन्फिडेंस, आपको खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। आप ऑफिस स्टार्ट करोगे शायद 2 महीना 6 महीना ऐसा भी होगा कि आपके ऑफिस पे आपको ज्यादा लोग मिलने के लिए ना आए, आपको इतने फोन कॉल्स ना आए, लेकिन आपको कॉन्फिडेंस रखना है कि आज नहीं तो कल, क्योंकि ये हमारा जो फील्ड है वो रेफरेंस वाला है तो रेफरेंस मिलेंगे और धीरे धीरे क्लाइंट्स बढ़ेंगे। और फिर एक पॉइंट ऐसा भी आ सकता है इसके अंदर कि आपके पास मीटिंग के लिए भी हर रोज का टाइम नो, आपको 2 दिन बाद 4 दिन बाद की आपको अपॉइंटमेंट्स देनी पड़े, दैट कैन बी अ पॉसिबल इन अवर फील्ड। बहुत सारे सीए फॉर्म ऐसे लेवल पे जाते हैं लेकिन फर्स्ट डे से हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि ये हमारे साथ होगा। द लास्ट इज द कमांड ऑन सब्जेक्ट इन द फील्ड इन विच सीए विशेस टू स्टार्ट प्रैक्टिस। कोई जीएसटी में प्रैक्टिस स्टार्ट करने का प्लान कर रहा है लेकिन जीएसटी का बेसिक जो क्वेश्चनरी है या रजिस्ट्रेशन है या अपील की मैटर्स है या रिटर्न फाइलिंग्स में ही उनको कॉन्फिडेंस नहीं है तो भी वो फील जो सिलेक्शन है वो गलत है। तो ये जो 6 पॉइंट है जिसमें कम्युनिकेशन स्किल, आपका पेशेंस लेवल, अर्जेंसी टू ब्रिंग मनी एट होम, रिस्क टेकिंग एबिलिटी, स्ट्रॉन्ग विल पावर एंड कमांड ओवर द सब्जेक्ट इन विच सीए विशेस टू स्टार्ट प्रैक्टिस, अगर ये सारे पैरामीटर्स फिट हो रहे हैं किसी पर्टिकुलर चार्टर्ड अकाउंटेंट के अंदर तो प्रैक्टिस में जाना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं डीमोटिवेट किसी को नहीं कर रहा हूँ, राधर मेरा कंसर्न मोटिवेशन का ही है, लेकिन सिलेक्शन जो है ना वो गलत ना हो जाए। अगर आप में ये सारे 5 पैरामीटर है लेकिन 1 पैरामीटर भी आप में नहीं है ना तो फिर आप प्रैक्टिस स्टार्ट करोगे और आपके 1 साल 2 साल वेस्ट करोगे। लेकिन आपको आइस क्लोज करके सोचना है कि हाँ क्या मेरे में ये सारे पैरामीटर्स फिट हो रहा है, देन प्रैक्टिस इज डेफिनेटली अ गुड ऑप्शन। लॉन्ग टर्म में आपको ये बेनिफिट करेगा, शॉर्ट टर्म में ही आपको 3 साल 5 साल 6 साल तक का जो वेटिंग पीरियड है उसको ही आपको कवर अप करना है, ताकि के लॉन्ग रन के अंदर तो कंपटीशन भी आपको कहीं पे नहीं मिलेगी या ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि लोग आपके रेफरेंस से आपके काम से आपके पास आएंगे, करेक्ट। तो मेरा यहाँ पे कहना है कि प्रैक्टिस इज डेफिनेटली अ गुड ऑप्शन, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि इसमें से कोई ऑप्शन में आप फिट नहीं हो रहे हो देन यू कैन गो फॉर दी जॉब। फिर जॉब में जाते हो तो ऐसी बात है कि अगर आपको ऐसा है कि 2 साल बाद 4 साल बाद प्रैक्टिस करनी है देन यू गो फॉर दी चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म सो दैट यू कैन हैव अ गुड एक्सपीरियंस ऑन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट और आप ये फील्ड में रह सकते हो। और अगर आपको ऐसा है कि नहीं मुझे फ्यूचर में भी प्रैक्टिस नहीं करनी है देन यू कैन गो फॉर दी कॉर्पोरेट सो दैट यू कैन गेट अ गुड पैकेज इन दैट, बिकॉज द कंपेरिजन ऑफ द पैकेज गिवन बाय द चार्टर्ड अकाउंटेंसी फर्म एंड अ कॉर्पोरेट इज हैविंग अ डिफरेंस ऑफ एटलीस्ट 15-40%। तो अगर किसी को फ्यूचर में जॉब ही करना है, लॉन्ग टर्म के लिए भी जॉब ही करना है या बिजनेस में ही जाना है, प्रैक्टिस में नहीं जाना है, तो फिर सीए फील्ड के वहां पे जॉब नहीं करनी चाहिए, कॉर्पोरेट में जॉब करनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट, प्रोप्राइटरशिप वर्सेस पार्टनरशिप। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि आपको अभी हम जो आगे जा रहे हैं ना उस हिसाब से जा रहे हैं कि हम
एक अजम्पशन पे बेस पे आगे बढ़ रहे हैं कि हम प्रैक्टिस में ही जा रहे हैं, जॉब में नहीं जाना है, और सारे क्राइटेरिया कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट फुलफिल कर रहा है, उनको लग रहा है कि दे कैन फुलफिल दैट ऑल द क्राइटेरिया। तो यहाँ पे थ्री मेजर पॉइंट्स आर देयर कि प्रोप्राइटरशिप और पार्टनरशिप का डिफरेंस। द फर्स्ट पॉइंट इज एज प्रैक्टिस इन्वॉल्व्स वाइड स्कोप ऑफ इंटरप्रिटेशन इन वेरियस लॉज, सपोर्ट ऑफ पार्टनर ऑब्लिक टीम विल लीड टू अर्ली सक्सेस ऑफ फर्म विद क्वालिटी एश्योरेंस इन वर्किंग। Advisable to have partnership subject to selection of the partner who can complement each other, and large size clients will prefer partnership rather than individual at initial stage of practice. Friends, हमारी firm को 8 years complete हो चुके हैं, still बहुत सारे points आज भी ऐसे आते हैं कि मैं मेरे partners को बुलाता हूँ कि इसमें मुझे ये दो में से एक option select करना है, मेरा interpretation इस हिसाब से जा रहा है, और अगर ये दूसरा interpretation करे तो उसमें इतना मेजर फर्क आ रहा है। एक छोटे से सेंटेंस के या आपको ऐसे कॉल लेने पड़ेंगे जहां पे बोर्ड के सर्कुलर 100% अवेलेबल नहीं होंगे, रूलिंग 100% अवेलेबल नहीं होंगे, और आप जो व्यू लोगे दोगे उसके बेस पे क्लाइंट उनका बिजनेस आगे रन करने वाला है। और एक छोटा सा इंटरप्रिटेशन कई बार 1 लाख का भी होता है, और 1 करोड़ का भी होता है, और 5 करोड़ का भी होता है। तो ये बहुत छोटे छोटे पैरामीटर्स होते हैं। प्रोप्राइटरशिप इज अ गुड ऑप्शन, उसमें कोई मैं उस प्रोप्राइटरशिप को भी डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको ऐसा है कि आपका विजन बड़ा है, दूर तक जाना है और कुछ बड़ा काम करना है, बड़े क्लाइंट्स के साथ काम करना है, तो पार्टनरशिप में आप जाओगे तो यू विल बी ऑन अ बेनिफिशियल स्टेट। और वो तीन रीजन मैंने यहीं पे उसी के हिसाब से बताया। और हमारे फील्ड में क्या होता है कि आप डिपार्टमेंट में भी गए हो, ऑफिस में भी दूसरे पार्टनर बैठे हैं, या फोन कॉल्स इतने आते रहते हैं, डिवीजन वाइज आपको करना है। फॉर एग्जाम्पल हमारी फर्म में ऐसा है कि मैं जीएसटी डिवीजन हैंडल कर रहा हूँ और मेरा जो पार्टनर है वो इंटरनल ऑडिट डिवीजन हैंडल करता है। तो इसमें क्या होता है कि क्लाइंट को भी वन रूफ सॉल्यूशन चाहिए होता है कि मैं एक ही चार्टर्ड अकाउंटेंट को जानता हूँ, फिर मेरा हर चीज वहीं पे हो जाता है। अगर आप एक ही प्रोप्राइटरशिप में करोगे तो आप हर फील्ड का काम नहीं कर पाओगे। तो वहीं पे ऐसा होगा कि अगर जीएसटी के लिए सीए मेरे पास आ रहे हैं तो उनको इनकम टैक्स के लिए दूसरे सीए के पास जाना पड़ता है। फिर कोऑर्डिनेशन का भी इश्यू उसमें आता है कि जीएसटी वाले सीए और इनकम टैक्स वाले सीए के बीच में तालमेल नहीं है, या फिर कंपनी को भी और अकाउंटेंट को भी दोनों जगह पे डेटा शेयर करना पड़ता है, दोनों की सेपरेट ऑफिस में जाना पड़ता है, कई बार ड्यू डेट्स भी साथ में आ जाती है तो भी ओवरलैपिंग होता रहता है। तो ये सब बेनिफिट्स जो पार्टनरशिप में मिलेंगे वो प्रोप्राइटरशिप में नहीं मिलेंगे, और आपका जो ग्रोथ रेशियो है वो प्रोप्राइटरशिप से ज्यादा पार्टनरशिप के अंदर है। लेकिन मैंने यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा है कि सब्जेक्ट टू सिलेक्शन ऑफ द पार्टनर हु कैन कॉम्प्लीमेंट ईच अदर। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरा जो पार्टनर है, वी आर स्कूल फ्रेंड्स, हमने सीए साथ में किया, कॉलेज साथ में की, स्कूलिंग साथ में की, और अभी हम यहाँ पे साथ में है। सिलेक्शन ऑफ पार्टनर भी जो है जिसके साथ आपकी थिंकिंग फ्रीक्वेंसी भी मैच हो रही है, वो सब सिलेक्ट करके फिर आपको उसके अंदर आगे जाना चाहिए। अगर आपके पास ऐसा है कि भाई नहीं मुझे कोई अच्छा पार्टनर नहीं दिखा है, देन प्रोप्राइटरशिप इज नॉट अ बैड ऑप्शन, आप उसके अंदर जा भी सकते हो। और आज की डेट में इंडिया में ऑलमोस्ट मोर देन, एक बीच में एनालिसिस आया था, आई थिंक सो 65% चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म्स आर हैविंग अ प्रोप्राइटरशिप कॉन्स्टिट्यूशन। अभी कुछ गलत नहीं है, लेकिन अर्ली स्टेज पे क्या रहता है कि अगर आप पार्टनरशिप में स्टार्ट करते हो तो एक आपको क्या रहता है कि कोई क्लाइंट का नया क्वेश्चन आया, कुछ डाउट्स है, तो एक आपको कंफर्ट लेवल मिलता है, और बड़े डिसीजन लेने में भी आपको ये सपोर्ट मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट इज जनरल प्रैक्टिस और स्पेशलाइज प्रैक्टिस। यहाँ पे क्या है कि हमारा जो सीए का फील्ड है उसके अंदर बहुत सारी प्रैक्टिस के एरियाज है। आप कंपनी सेक्रेटरियल वर्क कर सकते हो, आरओसी का काम कर सकते हो, आप रेरा कर सकते हो, फेमा कर सकते हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की एक्सक्लूसिव प्रैक्टिस कर सकते हो, IFRS का कर सकते हो, डायरेक्ट टैक्सेशन, इंटरनल ऑडिट, GST, बहुत सारे फील्ड है। अकाउंटेंटिंग भी काफी चार्टर्ड अकाउंटेंट का रोल रहता है, तो बहुत सारे फील्ड है। तो क्या आपको हर चीज करनी चाहिए या कोई स्पेशलाइज प्रैक्टिस में जाना चाहिए अगर आप प्रैक्टिस में जाते हो? उसमें मेरा ऐसा मानना है कि फर्स्ट डे से आप स्पेशलाइज प्रैक्टिस नहीं कर सकते। हाँ, आपका विजन होना चाहिए, आपका रीडिंग पर्टिकुलर सब्जेक्ट में ज्यादा होना चाहिए, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस स्टार्ट करते हो तो क्लाइंट आपके पास फर्स्ट डे पे आएगा तो आप उनको, आप क्लाइंट का वेट कर रहे हो फर्स्ट डे पे, मेरे पास क्लाइंट आए, फिर क्लाइंट आपको बोलेगा कि हमारा TDS का काम आप करोगे, तो आप उनको ना बोलोगे तो क्या होगा? एक तरफ से आप क्लाइंट को ढूंढ रहे हो और दूसरी तरफ आप क्लाइंट को नो बोल रहे हो, तो जो एक फ्रस्ट्रेशन लेवल है या वेटिंग पीरियड है वो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो मेरा ऐसा पर्सनल लेवल पे मानना है कि स्टार्टिंग में
आपको जनरल प्रैक्टिस आप कर सकते हो, लॉन्ग टर्म में भी जनरल प्रैक्टिस कर सकते हो। आज भी बहुत सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट ऐसे हैं जो जनरल प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन मेरा पर्सनल लेवल पे ऐसा मानना है जो हमने हमारे यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है उसमें काफी हद तक वी सक्सीडेड कि हमने दो फील्ड रखे हैं, एक जीएसटी एंड सेकेंड इंटरनल ऑडिट। हम काफी कुछ प्रैक्टिस हमारे यहाँ पे नहीं करते हैं, आरओसी का वर्क हमारी ऑफिस में हम नहीं करते हैं, हम रेगुलर छोटे मोटे इनकम टैक्स रिटर्न हमारे यहाँ पे फाइल नहीं करते हैं, टैक्स ऑडिट रिपोर्ट में भी कुछ क्लोज रेफरेंस होता है तो ही हम करते हैं। हमारे दो ही मेन फील्ड है, एक जीएसटी जो मैं लीड करता हूँ और दूसरा एक इंटरनल ऑडिट जो मेरा पार्टनर लीड करता है। और हमने ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमारे क्लाइंट्स का एबीसी एनालिसिस हम हर साल करते हैं, और उसमें से ऐसा होता है कि जो क्लाइंट ऐसे है जिनको दूसरे सीए की भी रिक्वायरमेंट है, या फिर आपको लग रहा है कि वो सीए के साथ आपका ज्यादा ट्यूनिंग सेट नहीं हो रहा है इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी, इन टर्म्स ऑफ पेमेंट एक्सेट्रा, तो उसको हम अच्छे से दूसरे सीए का भी या कोई स्टार्टअप हो उनका रेफरेंस देते हैं और धीरे धीरे हम स्पेशलाइज्ड की ओर आगे बढ़ते हैं। तो मेरा ये कहना है कि उससे क्या होता है कि जो स्टार्टअप की जो सीए की फर्म होती है उनको भी वर्क मिलता रहता है, और सेकेंड आप जैसे जैसे ग्रो हो रहे हो आप एक स्पेशलाइज्ड फील्ड में आगे बढ़ रहे हो। और एक पॉइंट पे ऐसा होता है कि जब कोई क्लाइंट इसी और आपके क्लाइंट का रेफरेंस लेके आपके पास आता है ना, तो उसमें जो रिस्पेक्ट आपको मिलती है, वर्क सेटिस्फेक्शन मिलता है, वो ज्यादा होता है। और उस केस में स्पेशलाइज्ड फील्ड होती है ना, तो आपका एक मॉनेटरी रेवेन्यू जो आपका रिवॉर्ड है वो भी नॉर्मल प्रैक्टिस से थोड़ा ज्यादा मैनेज कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरा ऐसा कहना है कि स्टार्टिंग में जनरल प्रैक्टिस आप कर सकते हो, सारे काम आप कर सकते हो जिसमें भी आपको कॉन्फिडेंस है वो सारे, लेकिन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम अगर आपको प्रैक्टिस में ग्रो होना है तो आपको एक या दो फील्ड जिसमें आपको ज्यादा इंटरेस्ट हो या आपको कॉन्फिडेंस हो उसमें आपको आगे बढ़ना चाहिए। और जब फ्यूचर में स्पेशलिटी आपके पास होगी ना तो क्लाइंट भी आपके पास आएंगे और आपको आपकी जो चाहिए वो फीस भी आपको मिलेगी। सो दिस इज माई पर्सनल व्यू। एंड लास्ट बट नॉट द लिस्ट, प्रैक्टिस इन इनडायरेक्ट टैक्स इज अ गुड ऑप्शन और नॉट? Previously in indirect tax we were practicing in service tax and central excise and not into the VAT VAT, and since July 2017 GST introduced and now we are exclusively exclusively engaged in the GST practice and my partner is in internal audit. Internal audit also covers a part of the GST, but I am into from registration to appeal, filing of annual returns, monthly returns and advisory. तो यहाँ पे जो स्क्रीन पे आपको दिखा है उसको एक बार हम क्रिएट कर लेते हैं। इन सीए फील्ड ऑल फील्ड्स आर हैविंग देयर ओन प्रोज एंड कॉन्स। जीएसटी इज डेफिनेटली अ गुड ऑप्शन इन विच वन कैन थिंक टू स्टार्ट प्रैक्टिस। अब जीएसटी में क्या एडवांटेज है? वर्क सेटिस्फेक्शन ड्यू टू वाइड स्कोप ऑफ इंटरप्रिटेशन। जीएसटी लॉ अभी नया है, 3-3.5 साल ही हुए हैं, डिपार्टमेंटल ऑडिट्स अभी स्टार्ट हुए हैं और काफी लोगों को तो अभी नोटिस आई है, काफी लोगों को अभी नोटिस आएंगी। और अभी तक जो फाइलिंग्स हुए हैं स्टार्टिंग के 2 इयर्स में वो सीए के या बिजनेसमैन के इंटरप्रिटेशन के हिसाब से हुए हैं। डिपार्टमेंटल ऑफ ऑडिट्स अभी हार्डली 5% हुए जिनकी नोटिस निकले होंगे। जैसे ही डिपार्टमेंट के ऑडिट स्टार्ट हो गए अलग अलग इंटरप्रिटेशन आएंगे, अलग अलग इश्यूज जो आपने सोचे नहीं वो भी स्टार्ट हो गए, और उसमें बहुत सारी शोकॉज नोटिस निकलेंगी, अपील्स मैटर आएंगे, ट्रिब्यूनल्स मैटर आएंगे, फ्यूचर में नए नए इश्यूज और आने वाले हैं। जीएसटी में अभी भी आप देखोगे तो पिछले 3 साल में मोर देन 800 नोटिफिकेशन एंड सर्कुलर्स नया है जिसमें बहुत सारे जीएसटी एक शेप ले रहा है, अभी भी शेप ले रहा है, ऑलमोस्ट 80-90% शेप ले लिया है, लेकिन अभी भी काफी कुछ जीएसटी के अंदर प्रॉब्लम्स है, एनोमली है, तो धीरे धीरे सॉल्व होगी। तो जीएसटी एक ऐसी फील्ड है जहां पे आप डेफिनेटली प्रैक्टिस कर सकते हो। दूसरा आपको वर्क सेटिस्फेक्शन भी मिलेगा, उसका रीजन की बहुत आपके जो क्लाइंट्स है, किसी के पास 10 क्लाइंट है, किसी के पास 50 है, किसी के पास 200 है, किसी के पास 500, तो अलग अलग जो क्लाइंट्स है ना वो आपके पास अलग अलग इंडस्ट्रीज होगी। आपके पास रियल एस्टेट्स होगी, ज्वेलरी इंडस्ट्री होगी, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री होगी, फार्मा इंडस्ट्री होगी, ट्रेडर होगी, सर्विस इंडस्ट्रीज होगी, तो आपको हर अलग अलग जो इंडस्ट्रीज है सबका नॉलेज आपको मिलता रहेगा, हर में अलग अलग टर्नओवर होगा, अलग तरीके की क्रेडिट आपको मिलेंगी। तो उससे क्या होगा कि आपको ऐसा नहीं है कि रिपीटेशन एक ही काम करना रहना है और अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट्स नए आते रहते हैं, तो उसमें आपको नए नए थिंकिंग एडवाइस वगैरह कंटिन्यूअस प्रोसेस है,
उसमें आपको कभी मोनोटोनस वर्क नहीं है, सिर्फ हाँ ऐसा है कि जो हर महीने 1 and 3 week जो मंथली है उसको शायद हर किसी के लिए क्वार्टरली कर लेना चाहिए, चाहे बोले टैक्स मंथली ले ले गवर्नमेंट, तो वो एक फाइलिंग जो है वो मोनोटोनस एंड रिपीटेड वर्क है। बाकी जो जीएसटी का वर्क है या प्रैक्टिस है वो बहुत अच्छी प्रैक्टिस है, और जिसमें अगर आप आगे जाते हो तो आपका फ्यूचर भी अच्छा है इन टर्म्स ऑफ वर्क सेटिस्फेक्शन, इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी रिवॉर्ड। तो आई विल डेफिनेटली रिकमेंड इफ एनीवन इज प्लानिंग टू गो इन द प्रैक्टिस दैट जीएसटी इज डेफिनेटली अ गुड ऑप्शन। गवर्नमेंट इज ऑल्सो फोकसिंग नाउअडेज मोर ऑन जीएसटी रादर देन ऑन इनकम टैक्स, बिकॉज इनकम टैक्स इज ऑन अ प्रॉफिट बट जीएसटी इज ऑन अ टर्नओवर, so the revenue also increases on a day by day basis in GST rather than income tax. Income tax भी अच्छी practice में, उसको demotivate नहीं करा हूँ, लेकिन government का भी जो ज़्यादा focus है वो indirect tax में। और GST में जो major disadvantages है वो मैंने already बता दिए कि जो compliance level है, every month we have to file GSTR1, GSTR3B और QRMP, अलग अलग scheme आती रहती है, ITC04 है, तो बहुत सारे रिटर्न्स ऐसे हैं जो मेरे हिसाब से हाफ ईयरली या क्वार्टरली हो सकते थे। सर्विस टैक्स में ऐसा था कि हाफ ईयरली रिटर्न फाइल करना था और आप बोले टैक्स मंथली करो या क्वार्टरली करो, अलग अलग था उसमें डिपेंडिंग अपॉन दी पर्सन। तो यहाँ पे फ्यूचर में ऐसा चांसेस भी है कि जीएसटी में भी शायद रिटर्न वो 5 crore के लिए जो है वो अभी 15 crore या 50 crore के लिए क्वार्टरली कर सकते हैं, या सबके लिए भी क्वार्टरली का एक प्रपोजल गया हुआ है, तो वो भी एक ऑप्शन है, लेकिन वो चांस मुझे प्रैक्टिकल कम लग रहा है अभी गवर्नमेंट उसको इम्प्लीमेंट करेंगी। तो अपार्ट फ्रॉम बर्डन सम बोरिंग कंप्लायंस लेवल, जीएसटी प्रैक्टिस इज वेरी गुड प्रैक्टिस, और उसमें आपको एक वर्क सेटिस्फेक्शन मिलेगा, आपके ओपिनियन लेते रहेंगे क्लाइंट्स और उसमें आप डेफिनेटली आके जा सकते हो। तो समरी में आपको ऐसा बोल सकता हूँ इन अ नटशेल, वन कैन डेफिनेटली स्टार्ट प्रैक्टिस इन जीएसटी but have to wait for 2 to 5 years to settle their practice or sometimes even more time. So, यहाँ पे मेरा ब्रांच से या जो भी फ्यूचर के जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है सबसे यही कहना है कि डिसीजन लेने में कभी भी आप जल्दबाजी मत करना कि आपको प्रैक्टिस में जाना है या आपको जॉब में जाना है। यू डू अ मेडिटेशन, आप खुद को पहले एक रूम में बंद करके खुद आप क्या हो, आप खुद की अंदर का आपका नेचर क्या है, आपकी आवाज क्या है। आप हमारे जैसे वीडियोस डेफिनेटली देखो, उससे आपको गाइडेंस मिलेगा कि आपको कौन से फील्ड में आगे जाना है। आप ब्रांच भी वंडरफुल वर्क कर रही है जिससे आपको एक सपोर्ट मिलेगा, लेकिन मेरा यहाँ पे क्लियर ऐसा मानना है कि जो फर्स्ट स्लाइड पे जो मैंने ये 6 पॉइंट लिखे थे ना, वो उसको हर एक पॉइंट को बहुत अच्छे से एनालिसिस आप करो, एक एक पॉइंट को एनालिसिस करो और आपको अंदर से क्या आवाज आती है, क्या आप ये सारे चीज के लिए रेडी हो या आपको अच्छा लगेगा ये सारी चीज करने के लिए, देन डेफिनेटली गो फॉर द प्रैक्टिस। अगर आपको लग रहा है कि नहीं, इसमें से ये 2 पॉइंट में मुझे थोड़ा 50-50 लग रहा है, 1 पॉइंट में मुझे 50-50 लग रहा है, देन गो फॉर द जॉब। तो मैंने यहाँ पे क्या किया कि सारा एनालिसिस करके ट्रांसपेरेंसी आपको दी है और आप खुद की आवाज को पहचानो, आपके नेचर को पहचानो, एंड बेस्ड ऑन दैट यू कैन डेफिनेटली टेक द डिसीजन। फिर भी कभी भी कुछ एनी टाइम कोई भी कंफ्यूजन है, क्वेरी है, यू कैन डायरेक्टली कॉल मी और मीट मी एंड वी कैन आई कैन डेफिनेटली गाइड यू ऑन दिस सब्जेक्ट मैटर। थैंक यू एंड आई कैन हैंड ओवर नाउ टू जयप्रकाश मोटवानी एंड थैंक यू वंस अगेन फैनी सर एंड एंटायर ब्रांच। थैंक यू सो मच सर, यू वेरी वेल एक्सप्लेन्ड अबाउट द इनडायरेक्ट टैक्सेस, द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ वेदर इट वुड बी जॉब और प्रैक्टिस। और सर काफी सही तरह से आपने बोला कि हमें पहले तो अपने आप को एनालिस करना होगा कि कितना हम लोग कैलिबर है हमारा, हम किस चीज में बेस्ट कर सकते हैं। सो दैट्स ऑलवेज अ बेस्ट थिंग कि हम ही हमारे सवालों का जवाब दे सकते हैं, तो वी शुड ट्राई दिस। सो ऑल्सो आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट ऑल द न्यूली क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एंड रिक्वेस्ट यू टू ट्राई दिस टेक्निक एंड आई होप योर ऑल द क्वेरीज, डाउट्स एंड कन्फ्यूजन्स आर सॉर्टेड आउट। If there are more confusions, doubts or queries, there is a link in description box, a Google form link. You can share your queries with us and we'll convey the same to Meet sir. And Meet sir, really thank you. We are really happy to have you with us. And now I would like to request Bishan Shah sir, secretary of the branch, to present a vote of thanks.
Thank you so much, Bhishan Shah sir. At last, I would just tell you one thing ki agar zindagi ek khel hai to usse jeetne ka ek hi tarika hai, mehnat. तो कोई भी टेक्निक हो, कोई भी प्लान हो, कोई भी रास्ता हो, मेहनत तो हमेशा करनी है. जैसे सीए पास करने में हम सब लोग ने करी है. तो दैट्स ऑल फॉर टुडे. विल मीट एंड अनदर एपिसोड ऑफ दिस मेंटरिंग सेशन मार्गदर्शिका. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग. यस मीत सर, थैंक यू सो मच. वाज वेरी नाइस सेशन. थैंक यू. Well, सीए भीषण शाह, सेक्रेटरी ऑफ द ब्रांच, टू प्रेजेंट अ वोट ऑफ थैंक्स टू उर्वी शाह सर. Sir, we at Ahmedabad branch of WRC of ICI are very much thankful to you for sharing your views, experience and sparing your valuable time in this mentorship program. I am pretty sure that members, especially new members, are much more benefited with your experience, and it will also be useful guide for members at large. So once again, on behalf of Ahmedabad branch, from bottom of my heart, sir, we are thankful to you. Thank you very much. Thank you, Bhishan Shah, sir. Now I would like to tell all of you who are watching on YouTube that there would be a link in the description box. So you can write your queries, your doubts, your questions, your confusions in there. And we'll convey the same to Divyang sir, and we'll answer it later on. Right? Anything else you want to know about? You can feel free to contact us, the Vikasa team, the WRC team, or chairman of the branch. Thank you, sir. Thank you for coming here, and thank you, Fanil Shah sir, Bhishan Shah sir, for organizing such a beautiful session on mentoring. Yes, sir. Thank you.